Good morning everyone. Myself Pooja from Asia Senior Secondary School. Today's topic is rhyming words of sound U. Firstly, mention your format. यहाँ पे बेटा डेट मेंशन करेंगे, यहाँ पे आपका अपना टॉपिक मेंशन करेंगे, राइमिंग वर्ड्स ऑफ साउंड यू, एंड यहाँ पे आप अपना होमवर्क मेंशन करेंगे. राइमिंग वर्ड्स आर द वर्ड्स दैट हैव सम सेम एंडिंग साउंड. राइमिंग वर्ड्स वो होते हैं जो जब एंड होता है तो उनका साउंड जो होता है वो सेम होता है. लुक एट दिस. HUB हब. हब का राइमिंग वर्ड बेटा RUB रब, CUB कब. देखिए हब जहाँ पे एंड हो रहा है HUB पे सेम साउंड में, वैसे ही ये RUB रब एंड हो रहा है और CUB कब एंड हो रहा है. तो आप ये लोग ध्यान दीजिएगा. सेकेंड वन BUT बट, NUT नट, CUT कट. BUN बन, RUN रन, SUN सन. PUP पप, CUP कप, SUP सप. MUG मग, RUG रग एंड TUG टग. देखिए आपने ध्यान दिया होगा राइमिंग वर्ड्स में जो आपके लास्ट के 2 लेटर्स हैं, ये साउंड है यू, और लेटर्स जो है आपके वो सेम रहेंगे. थैंक यू. हैव अ नाइस डे.